गांव के चौराहे पर एक माँ बंदरियां अपने बच्चे के साथ बैठी थी। बच्चा भूख और ठंड से कांप रहा था, तो वह कूड़े से बचा खुचा ढूंढकर उसे खिलाने लगी। पास खड़े लोग मोबाइल से वीडियो बना रहे थे, कुछ हंस रहे थे, पर किसी ने खाना देना जरूरी नहीं समझा। तभी एक आदमी ने उसे भगाने के लिए पत्थर फेंका। पत्थर सीधे बच्चे को लगा। बच्चा चीखा और गिर पड़ा। बंदरियां उसे उठाकर बार बार जगाने लगी, लेकिन बच्चा शांत होता गया। वह मदद की उम्मीद में लोगों की तरफ देखती रही, पर भीड़ तमाशा देखती रही। जब बच्चे की सांसें थम गईं, उसने उसे सीने से चिपका लिया और दर्द भरी चीख से पूरा चौराहा खामोश हो गया। उसकी आंखों में एक सवाल था, जानवर कौन है, मैं या तुम? समाज की कड़वी सच्चाई सामने थी। हम दर्द देखते हैं, पर इंसानियत दिखाना भूल